देखिए दोस्तों, ये वाला ख़राब है, इसका वॉल्यूम भी ख़राब है। आप देख सकते हैं यहाँ उंगली रखने से ये आवाज़ आने लगता है। इसका मतलब ये वॉल्यूम 100% ख़राब है। आप इसको देख सकते हैं। आप इसको हम चेंज पहले करके उसके बाद मिलते हैं। पहले इसको बंद तो खोल लेते हैं। पहले हम तो बंद पूरा लगा सकते हैं। ये 100 के हैं, 100 के, ये भी 100 के हैं। चलिए देखते हैं। इसे तो 47 के वॉल्यूम में लगता है, लेकिन 100 का भी कोई दिक्कत लगा के देखते हैं क्या रिस्पांस मिलता है इसमें से। चलिए अब इसको कर लेते हैं, उसके बाद टेस्टिंग करने फिर से। तो पहले इसको लगा लेना है, इसका बाद ये भी खराब। दो बार बार एक ही चीज़ और ख़राब नहीं रहना चाहिए, कुछ तो गड़बड़ है। पूरा लूज लाज हो रखा है यहाँ से। अरे दोस्तों, ये दिखाओ, सामने आके दिखाओ। जो यहाँ से जो लगा हुआ रहता था, ये खोसने वाला जो इसमें है, खोसने वाला जो रहता है, ये खोसने वाला, इसको इधर ही कहीं होगा वो इसमें लूज हो रहा था। तो इसको हम क्या किया, लूज होने के कारण इसको डायरेक्ट यहीं से सोल्डरिंग मार दिया। अब इसको फिट करते हैं, उसका बाद देखते हैं कि पीछे जा थोड़ा, उसके बाद देखते हैं कि इसमें रिस्पॉन्स क्या आता है। चली या ना चली, वॉल्यूम भी चेंज करके देख लिया हमने, आईसी भी चेंज किया। इसको भी जो होगा लाइव प्रूफ दिखाएंगे, आपका साथ बने रहिए। देखिए यहाँ लगाइए, ठीक है। हाँ दोस्त, स्क्रू बताया यहाँ से, ये स्क्रू लगाना बहुत जरूरी है। यहाँ से बटन दबाइएगा, फिर अंदर साइड हो जाएगा। अब यहाँ रहिए, पूरा प्रोसेस दिखा देंगे कैसे कैसे क्या है। क्या है, आवाज़ आई या ना आई, इसमें क्या हुआ वो चेक करके देखते हैं। इसमें सप्लाई देते हैं इसमें से, आपका सामने लाइव देखिए। AUX mode, Bluetooth FM mode. चलिए, यह मेरा कार्ड लेकर इसको देखते हैं लगा के, इसमें रिस्पॉन्स क्या है। Play by USB drive. तो आप सब देख सकते हैं यहाँ हम लोग कैसे सक्सेस पाया। इस तरह आप लोग बन रहिए मेरे साथ में, मेरा पास जितना नॉलेज है वो सब सिखा देंगे। बस मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके बने रहिए। जय। तो बाद में फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।